अगर टीवी देखोगे, मोबाइल चलाओगे तो मैं तुम्हें पकड़ के ले जाऊंगा और वहाँ पे भूत बना दूंगा। अगर तुम टीवी देखोगे और मोबाइल चलाओगे तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा। मैं पकड़ के ले जाऊंगा, तुमको ले जाऊंगा पकड़ के, तुम्हें भूत बना दूंगा, तुमको भूत बना दूंगा। मैं तुम्हें खा जाऊंगा अगर तुमने ऐसे गलती